वालेकुम। मैं हूँ आप बदली, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हो। और आज इसी के साथ आज के व्लॉग शुरू करते हैं। और शाम के तकरीबन 6 बज गए। तो एक दोस्त ने फ़ोन किया है, कह रहा है मैं अपनी ज़मीनों पर हूँ, आप भी आ जाएँ। तो मुझे लग रहा है वो ट्रैक्टर चला रहा है, हल वगैरह। तो आइए चलते हैं इसकी ज़मीनों की तरफ। इमरानी आ गए जी बकरियाँ लेके। फाइनली सूरज भी गुरूब हो गया, बिल्कुल सूरज यहाँ गुरूब होता है पीछे। और ये हमारे हैं जोगी साहब, ये हैं हमारे जोगी साहब। नेक्स्ट व्लॉग में आप इन्हें देखेंगे सांपों के साथ। सही है, चलते हैं अभी आदिल की तरफ। मंजा चुकण आए ने मोटे दा चुको बराड़ी साहब। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं और काका साहब वो हल ले आए। काका साहब अभी ट्रैक्टर लेके आ गए हैं। कासम है कौन है नाल बैठा पे? दिल जले साहब है इनके साथ। हाँ फाइनली आदिल काका साहब ट्रैक्टर लेके आ गए। इससे पहले उन्होंने एक हल लगाया था, अभी कल्टीवेटर लेने गए थे। तो ये मकई काश कर रहे हैं, ये पीछे ज़मीन। अभी हमारी फरमाइश पे एक लेट लगाइए। सही है, चल पता चल रहा है ट्रैक्टर चल रहा है। जान गड्डी किथे जाना प्रोग्राम का। वैसे तुझे को हुण ते बाजार भी जाके खानी पैनी है। वाला ना
आज मकई काश कर रहे हैं और ये आप परिंदे देख सके सारे जिस जिस तरह दाने नीचे गिरते हैं फिर ये आते हैं चुपते हैं साथ साथ ज़मीन में जाने से पहले दाने फटे मुँह खोल बिज जो। Biru ya kata nak gula nalam. Lagi ada nak bapu al. Itu ibu ikan. Oh, terima le nalam. नहीं नाल छोड़ो आगे छन तो पाछो आहत अरे अलाई अलाई निखोवेन रो पूरो कोने पूरो 1.5 मणो कटो पाछो बाबा जोड़ी थी हुई है बराबर चट्टू ना जल्द पुरसुकून माहौल, कोई आवाज़ नहीं, कोई शोर शराबा नहीं, कुछ भी नहीं। अभी तकरीबन 6 बजे का टाइम हो गया और सूरज बिल्कुल गुरूब हो गया और इसी के साथ थोड़ा सा मेरा जो है चेहरा सही नहीं है आज। मैं अभी टंडादम शहर से आया तो बाइक जैसे ही खड़ी की तो फिर मिस बेल देखी आदिल साहब की, इसलिए फिर मैं ज़मीनों की तरफ चला आया। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग बहुत पसंद आएगा। अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।